गुड इवनिंग दोस्तों। देखिए अभी मेरे डायरी फार्म में देखिए ये रूटीन अभी इवनिंग का रूटीन है। ऐसे भी मिल्किंग हो रहा है और मेरा डायरी फार्म देखिए, आइए देखिए कैसा है मेरा डायरी फार्म। और मेरे डायरी फार्म में अभी क्या क्या हो रहा है शामिल, ये देखिए। और मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए।